Hello guys, welcome to my YouTube channel. This is 100 days of machine learning and today is day 8. आज हम लोग पढ़ने वाले हैं कुछ important applications machine learning के, ठीक है? So काफी चीजें पढ़ ली अभी तक हमने. What I want is कि coding वाला part start होने के पहले, mathematics वाला part start होने के पहले, मैं आपको inspire कर पाऊँ कि आपको सच में machine learning पढ़ना चाहिए, ठीक है? So if you see around yourself, आपको already बहुत सारे ऐसे examples मिलेंगे software products के जहाँ पर machine learning already integrated है, ठीक है? मतलब Facebook पे friend recommendation, YouTube, Amazon पे product recommendation, video recommendation, I don't know chatbots, और 50 और चीजें यार, मतलब I can't even remember right now, but अगर मेरे को I'm confident कि इस point पे अगर मैं बैठ के सोचने लगूं, I can write down hundreds of examples जहाँ पे machine learning एक product के अंदर use हो रहा है, ठीक है? तो it is something जो future की बात नहीं है, it is already in our life, ठीक है? Already हम उसको use कर रहे हैं और इतना normal तरीके से use कर रहे हैं कि हम realize भी नहीं कर पा रहे हैं. But generally as students, what we think of machine learning is it is in terms of consumer products. हम जब भी सोचते हैं machine learning कहाँ use होता है, तो हमारा दिमाग हमेशा हमें ऐसे products का example देता है जो बहुत straightforward users use करते हैं, जैसे कि WhatsApp, YouTube and all. What I want is कि मैं आपको थोड़ा B2B applications बताना चाहता हूँ. B2B का मतलब business to business, जहाँ पर machine learning एक product में घुस करके एक business को help कर रही है अपना business run करने में. And trust me, B2C, business to customer, जो normal applications होते हैं, उससे बहुत ज़्यादा पैसा कमाने वाला चीज़ होता है B2B. तो I would like to show you कि B2B में कैसे आपका machine learning companies को help कर रहा है और profit कमाने में, क्योंकि B2C examples, to be honest, आप थोड़ा भी YouTube करोगे तो आपको भर के मिल जाएंगे. That is why I want to give you a B2B example, ठीक है? तो मैंने 5 अलग-अलग sectors के बारे में बात करनी है, क्योंकि machine learning एक ऐसी technology है जो अलग-अलग sectors को impact कर रही है. तो I'll talk about retail, I'll talk about transportation, manufacturing, banking and social media, जो बहुत famous है आज के date में. But trust me, इन 5 examples के अलावा भी आपको बहुत सारे ऐसे examples मिल जाएंगे जहाँ पे machine learning B2B में help कर रहा है companies को profit earn करने में. It could be space exploration और medical field या फिर defense, इन सारी जगहों पे भी machine learning use हो रहा है. But ये जो 5 examples मैं दे रहा हूँ, ये बहुत interesting है, मतलब आपको मजा आएगा इनके बारे में सुन के. So let's start. Okay. So I'll start my discussion with the retail sector. ठीक है? Retail में machine learning बहुत ज़्यादा use होता है. In fact, retail में अगर machine learning use ना हो, तो it would be quite difficult for these companies to run properly. ठीक है? I'll give you some examples. Retail में we can take an example of Amazon, जो कि खुद में एक बहुत बड़ा e-commerce website है, जहाँ पे वो बोलते हैं कि 6 करोड़ से ज़्यादा products बेचते हैं वो लोग. अब I'll show a few scenarios जहाँ पे machine learning use हो सकता है. अब मुझे नहीं पता कि exactly वो कैसे use कर रहे हैं. Let's say आप Amazon का हर साल एक sale आता है, Great Indian Festival बोल के. अब you think about this कि अगर आप Amazon के head होते, at least operations के, तो sale में आपका you know products का sale बढ़ता है. सबको पता ही, that is the reason why people conduct sales. तो अगर आपके पास 6 करोड़ products हैं, तो क्या आप 6 करोड़ के 6 करोड़ प्रोडक्ट्स का स्टॉक बढ़ा दोगे या नहीं बढ़ाओगे? ऑब्वियसली सारे प्रोडक्ट्स का स्टॉक बढ़ाना बेवकूफी है, बहुत ज्यादा पैसा लगेगा एंड देयर इज नो गारंटी कि आपके सारे प्रोडक्ट्स ज्यादा बिकेंगे. तो इट्स वेरी वेरी इंपॉर्टेंट कि आप ये पता करो सेल होने के पहले कि कौन से प्रोडक्ट्स ज्यादा बिकेंगे. और इस तरह के सिनेरियोज में आपके जैसे डेटा एनालिस्ट, डेटा साइंटिस्ट लोगों को बिठाया जाता है, पिछले कई साल के सेल्स का डेटा दिया जाता है, ये जो ग्रेट इंडियन जो भी है इसका सेल का डेटा आपको दिया जाता है, और आपका काम होता है मशीन लर्निंग एल्गोरिदम्स रन करके, डेटा माइनिंग करके इस तरह के इंसाइट्स निकाल के दो कि ये प्रोडक्ट का स्टॉक अप करना चाहिए, ये प्रोडक्ट का स्टॉक अप करने का जरूरत नहीं है. ठीक है? एंड ट्रस्ट मी, सोचो अगर आप इसमें थोड़ी भी गलती करते हो तो करोड़ों का नुकसान हो सकता है. ठीक है? तो ई कॉमर्स जितनी भी वेबसाइट्स हैं, मिंत्रा, फ्लिपकार्ट, जो भी वेबसाइट्स आप यूज करते हो,
वहां पे अगर सेल्स कंडक्ट हो रही है तो उन सेल्स के कंडक्ट होने के पहले आपके जैसे इंजीनियर्स बैठ करके ये डिसीजन मेकिंग करते हैं कि किन चीजों का स्टॉक बढ़ाना चाहिए, किन का स्टॉक नहीं बढ़ाना चाहिए. ठीक है, आई विल गिव यू वन मोर एग्जांपल जहां पे रिटेल में मशीन लर्निंग बहुत यूज होता है. आई होप आप बिग बाजार कभी ना कभी गए होगे या स्पेंसर्स गए होगे कभी ना कभी. आपने हमेशा नोटिस किया होगा कि वहां पर आप जैसे ही सामान खरीद के अपना बिल कटाने जाते हो या पेमेंट करने जाते हो तो द फर्स्ट थिंग दैट दे आस्क यू इज आपका फोन नंबर. राइट, दिस इज सो वियर्ड. राइट, अगर मैं रोड साइड किसी ठेले से सब्जी खरीद रहा हूँ तो मैं सब्जी खरीदने के बाद अगर उसको पैसे दूं और वो पैसे लेने के पहले मुझसे पूछे आपका फोन नंबर क्या है तो मैं गुस्सा हो जाऊंगा. राइट, मैं उससे कभी सब्जी नहीं खरीदूंगा. बट दीज कंपनीज दे आस्क फॉर आर फोन नंबर और हम दे देते हैं. राइट, नाउ यू माइट बी थिंकिंग कि हाँ बिकॉज वो लोग पलट के हमें SMS करते हैं कि नया कुछ सेल है या फिर कुछ ऑफर चल रहा है. नहीं, उसका रीजन ये नहीं है. उसका रीजन ये है कि वो ट्रैक करते हैं आपके बाइंग बिहेवियर को. ठीक है, सो वॉट दे डू इज आप जो भी चीजें खरीद रहे हो, लेट्स से आप आई डोंट नो मिल्क प्रोडक्ट बहुत खरीद रहे हो, आप हेल्थ रिलेटेड चीजें बहुत खरीद रहे हो, तो दे वुड सी देयर इज दिस बाइंग पैटर्न कि आप हेल्थ कॉन्शियस हो. ठीक है, सिमिलरली कोई और अगर बहुत ज्यादा स्पाइसी चीजें खरीद रहा है या फिर आई डोंट नो स्पोर्ट्स रिलेटेड चीजें खरीद रहा है या बहुत कॉस्मेटिक्स रिलेटेड चीजें खरीद रहा है तो वॉट दे डू इज दे क्रिएट प्रोफाइल्स ऑफ देयर कस्टमर्स. सिंस पूरे इंडिया में बिग बाजार है, स्पेंसर्स है, तो आपका एक प्रोफाइल बनता है आपके फोन नंबर के बेसिस पे जहां पे एक एक काइंड ऑफ ये बताया जाता है कि ये किस तरह का कस्टमर है और उसके इंटरेस्ट क्या है. ठीक है, और फिर क्या होता है कि आपका ये नंबर दूसरी कंपनीज को बेचा जाता है. राइट, मतलब आपने नोटिस किया होगा, आपको बहुत बार ऐसे SMS आते हैं अननोन नंबर से कि ये जिम ज्वाइन कर लो या फिर ये स्पोर्ट्स का कुछ चल रहा है ज्वाइन कर लो या फिर ये क्लासेस चल रही है ज्वाइन कर लो. उनके पास आपका नंबर कैसे पहुंचा? बहुत लोग हैं वैसे आपका नंबर बेचने वाले, बट ये लोग भी हैं और ये लोग और ज्यादा पैसा मांगते हैं एडवर्टाइजर्स से बिकॉज इनके पास आपके बारे में बहुत इंपॉर्टेंट क्रूशियल डेटा है कि इस बंदे को फॉर श्योर जिम मेंबरशिप चाहिए है क्योंकि ये हेल्थ ओरिएंटेड है. क्योंकि सोच के देखो ना, अगर जिम वाले जाकर के 1,00,000 लोगों को ऐसे ही रैंडमली भेज दे SMS तो कन्वर्जन बहुत कम होगा. वही अगर वो बिग बाजार से जाके डेटा खरीद रहे हैं और बिग बाजार वाले उनको सिर्फ 100 लोगों का फोन नंबर दे रहे हैं जो सच में बहुत इंटरेस्टेड है हेल्थ रिलेटेड प्रोडक्ट्स में, तो उनका कन्वर्जन रेट वुड बी ग्रेट. तो उनको 1,00,000 SMS करने से जितने रिजल्ट्स मिलने वाले थे उतने रिजल्ट्स उनको सिर्फ 100 SMS करने में मिल जाएंगे. तो बेसिकली टारगेटेड मार्केटिंग के लिए आपका प्रोफाइल क्रिएट कर रहे हैं ये लोग. यही सेम काम गूगल भी कर रहा है, यही सेम काम फेसबुक भी कर रहा है. इनफैक्ट अगर आप कोई भी प्रोडक्ट यूज कर रहे हो जिसके लिए आप पे नहीं कर रहे हो, मोस्ट ऑफ द इंटरनेट प्रोडक्ट्स वी यूज बट वी डोंट पे फॉर, तो उसके बारे में एक फेमस चीज कही गई है, इफ यू आर नॉट पेइंग फॉर द प्रोडक्ट देन यू आर द प्रोडक्ट. तो ये चीज यहाँ पे भी ट्रू है, आपका डेटा सच में बेचा जाता है. ठीक है, दिस इज द सेकंड सिनेरियो जहां पे रिटेल में मशीन लर्निंग बहुत यूज हो रहा है यहाँ पे आपका बाइंग पैटर्न देखने के लिए. थर्ड सिनेरियो इज दिस, आप ये फोटो देखो अपने स्क्रीन पे, यहाँ पर यू वुड सी कि कुछ प्रोडक्ट्स शेल्फ्स में रखे हुए हैं, आइल्स में. ठीक है, अब जब मैं पहली बार गया था, पहली बार नहीं बट मैं कभी भी जाता था पहले 3-4 साल पहले स्पेंसर्स या बिग बाजार में, तो मेरे अंदर एक क्यूरियोसिटी आता था कि कौन डिसाइड करता है कि सारे प्रोडक्ट्स का पोजीशनिंग क्या होगा. मतलब मुझे कैसे पता कि इस प्रोडक्ट के बगल में ये प्रोडक्ट ही होना चाहिए. अपेरेंटली ये चीज डिसाइड करने में भी मशीन लर्निंग का बहुत यूज होता है. देयर इज अ थिंग कॉल्ड एसोसिएशन रूल बेस्ड लर्निंग जिसका एग्जैक्ट काम है ये करके दिखाना. सो आप दो प्रोडक्ट्स के बीच में कोरिलेशन निकालते हो, इफ द कोरिलेशन इज वेरी हाई आप उन दोनों प्रोडक्ट्स को साथ में रखते हो. मैंने कुछ दिन पहले आपको एग्जाम्पल दिया था बेबी डायपर्स और बियर का, दैट वॉज द एग्जैक्ट सेम एग्जाम्पल. सो यू कैन सी अगर ये तीनों चीजों में आप मशीन लर्निंग को हटा दो तो आप वापस आदि मानव वाले जमाने में चले जाओगे और ये कंपनीज उतने अच्छे से फंक्शन नहीं कर पाएंगी जितने अच्छे से कर सकती है. राइट, तो मशीन लर्निंग इज अ वेरी की कंपोनेंट इन ई कॉमर्स रिटेल सेक्टर. ठीक है, नाउ लेट्स मूव ऑन टू द नेक्स्ट सेक्टर, दैट इज बैंकिंग एंड फाइनेंस. सो बैंकिंग में आई डोंट नो आपने अगर कभी लोन के लिए अप्लाई किया है तो आपको पता होगा कि सभी को लोन नहीं मिलता. लोन अगर आपको चाहिए है तो पहले आपको अपना प्रोफाइल सबमिट करना पड़ता है और वो प्रोफाइल के ऊपर पहले एक एनालिसिस होता है. सो दो लेवल एनालिसिस होता है जनरली, एक एक
मशीन लर्निंग एल्गोरिदम के थ्रू होता है और फिर एक मैनुअल कोई लोन ऑफिसर के थ्रू होता है। तो जो मशीन लर्निंग एल्गोरिदम वाला स्टेज होता है वहां पे क्या होता है कि आपके प्रोफाइल को कंपेयर किया जाता है पास्ट डिफॉल्टर्स से, जिन लोगों ने लोन नहीं चुकाया। अगर आपका प्रोफाइल और पास्ट डिफॉल्टर्स के प्रोफाइल में बहुत स्ट्रॉन्ग कोरिलेशन आता है, सिमिलैरिटी बहुत ज्यादा आता है, लेट्स से 80 आ रहा है आउट ऑफ 100, तो फिर ये बता रहा है आप मशीन लर्निंग कि ये बंदा हो सकता है, देयर इज अ 80% चांस कि ही विल नॉट पे बैक द लोन। तो उस केस में इट्स अ रेड अलार्म और आपका बैंक आपको लोन नहीं दे, आपका प्रोफाइल रिजेक्ट हो जाएगा। वही अगर आपका सिमिलैरिटी बहुत कम आ रहा है 10, 15, 20, देन दैट एप्लीकेशन इज पास्ड टू द लोन ऑफिसर, जहां पर वो एक मैनुअल प्रोसेसिंग करने के बाद आपको लोन सैंक्शन कर देता है। ठीक है, तो बैंकिंग में और भी बहुत सारी चीजें हैं जहां पे मशीन लर्निंग यूज होता है, कहाँ पे ब्रांचेस खोलने चाहिए, कहाँ पे कस्टमर्स के लिए हम कौन सा प्रमोशन प्लान स्टार्ट करें, किस तरह के प्लान्स हम सिटीज में स्टार्ट कर सकते हैं, इस तरह के बहुत सारी चीजों के ऊपर मशीन लर्निंग इंप्लीमेंट होता है। तो फिनेंस इज अगेन वन थिंग, फिनेंस में एक्चुअली बहुत सारी और चीजें हैं, देयर इज इंश्योरेंस, देयर इज शेयर मार्केट, ये सारे सेक्टर्स में आज के डेट में मशीन लर्निंग, ट्रेडिंग एंड ऑल, इन सारी चीजों में मशीन लर्निंग आज के डेट में बहुत यूज होता है। ठीक है, लेट्स मूव ऑन टू द नेक्स्ट सेक्टर, दैट इज ट्रांसपोर्टेशन, एंड आई विल गिव यू एन एग्जांपल ऑफ ओला। अगेन बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं इसमें भी, बट मैं आपको एक एग्जाम्पल देता हूँ ओला का। सो मैं जब कोलकाता में रहता था तो उस टाइम पे ही ओला स्टार्ट हुआ था कोलकाता में, इट वॉज आई गेस 2015 आई गेस। तो तब एक कॉन्सेप्ट आया था सर्च प्राइसिंग का, जो अभी भी है, कि कुछ स्पेसिफिक टाइम्स पे सुबह या शाम के टाइम आपका जो प्राइसिंग रहता है, जो फेयर रहता है, वो नॉर्मल से ज्यादा रहता है, कभी कभी डबल रहता है, ट्रिपल रहता है, वियर्डली ज्यादा, राइट? तो मेरे को बहुत सरप्राइजिंग लगता था, मुझे गुस्सा भी आता था ओला के ऊपर या उबर के ऊपर कि यार इस तरह की प्राइसिंग आप कैसे कर सकते हो। अगर मुझे पॉइंट ए से पॉइंट बी जाना है और उसका एक्चुअल फेयर इज 100 रुपीज, हाउ कैन यू आस्क फॉर 300 रुपीज, दैट इज सो अनफेयर, राइट? फिर एक दिन मुझे इस चीज का आंसर मिला कि ओला ऐसा क्यों करता है या उबर ऐसा क्यों करता है। सो आई वॉज सिटिंग विद दिस ड्राइवर और उसके फोन में उबर का था या ओला का था, आई डोंट रिमेम्बर, बट उसका खुद का एक ड्राइवर ऐप था। आपका दो ऐप्स होते हैं ओला और उबर में, एक होता है यूजर ऐप जो हम यूज करते हैं, एक होता है ड्राइवर ऐप जो ड्राइवर यूज करता है। सो मुझे उसके ड्राइवर ऐप में ऐसा मैप दिखाई दिया कोलकाता का, उसमें से कुछ रीजन्स इस तरीके से रेड थे। तो आउट ऑफ क्यूरियोसिटी मैंने पूछा कि भैया ये मतलब दादा बोला मैंने कोलकाता में, वी कॉल दादा, सो दादा ये रेड रीजन्स क्या बता रहे हैं? तो ही सेड कि उबर अगर मैं अगले 10 मिनट में इस रेड रीजन में पहुंच जाऊंगा तो वहां से अगर मैं कोई पिकअप लेता हूं तो मेरे को उबर 2 times पैसा देगा, राइट? तब मेरे दिमाग में क्लिक किया कि अच्छा ये चीज कैसे काम करती है, आई गेस आपको समझ में आ गया होगा। अब लेट्स से ये एरिया ऑफिस एरिया है और अभी शाम का टाइम है, मतलब लोग ऑफिस से निकल रहे हैं। अब इस पॉइंट पे यहाँ पे सिर्फ 3 cabs है, लेट्स से, बट कस्टमर्स बहुत सारे हैं, वो ऐप पे आके बुक करना चाह रहे हैं। तो सडनली से एक ऐसा रीजन बन गया जहां पे डिमांड बहुत ज्यादा है, सप्लाई बहुत कम है, राइट? तो अब उबर को अगर अपनी सप्लाई को मेंटेन करना है तो उसको आसपास के कैब ड्राइवर्स को यहाँ पे बुलाना पड़ेगा। बट आसपास के कैब ड्राइवर्स क्यों आएंगे, राइट? वो एक्स्ट्रा डिस्टेंस ट्रेवल करके क्यों आएंगे? तो एक ही तरीका उनको लालच देके बुलाने का कि उनको एक्स्ट्रा पैसे दिए जाएं। बट वो एक्स्ट्रा पैसे उबर अपनी जेब से देगा तो बहुत जल्दी कंपनी बंद हो जाएगी। तो दैट इज वाई वो एक्स्ट्रा पैसा जो लालच देने के लिए ड्राइवर को बोला जाता है, उबर जो देता है, वो एक्चुअली आपसे चार्ज किया जाता है, ठीक है? एंड दैट इज वाई दे से दिस कि प्राइसेस आर हायर बिकॉज ऑफ इंक्रीज्ड डिमांड, ठीक है? तो हो क्या रहा है, वो सप्लाई मेंटेन रखने के लिए उबर इज डूइंग दिस कि आसपास में सारे जो ड्राइवर्स हैं उनको ये नोटिफिकेशन देता है। यहाँ पे देखो, यहाँ पे बोल रहा है कि अगर आप इस रीजन में पहुंचोगे तो 3.2x मिलेगा आपको, अगर आप इस रीजन में पहुंचोगे तो 1.8x मिलेगा, ठीक है? तो दैट इज हाउ दिस एंटायर थिंग इज क्रिएटेड, राइट? डिमांड फोरकास्टिंग किया जाता है, जैसे कोलकाता में दुर्गा पूजा में बहुत ज्यादा डिमांड रहता है कैब्स का, तो किस पॉइंट पे कौन से जगह पे कितने कैब्स होने चाहिए और उसके हिसाब से कैसे रीडायरेक्शन करना है, इस तरह की चीजों में भी मशीन लर्निंग बहुत यूज होता है, ठीक है? आज की डेट में लॉजिस्टिक्स में जितने भी स्टार्टअप्स हैं, डिलीवरी का राउटिंग एंड ऑल, ये सब कुछ के लिए मशीन लर्निंग बहुत यूज होता है, ठीक है? स्विगी अपने एक बंदे को 3 orders पकड़ा के भेज रहा है,
अब उन तीन ऑर्डर्स को सबसे ऑप्टिमाइज तरीके से कैसे पहुंचाया जा सकता है, इसके ऊपर काम चलता है। गूगल मैप्स में बहुत चीजें हो रही हैं, तो ट्रांसपोर्टेशन सेक्टर में, लॉजिस्टिक्स में भी बहुत काम चल रहा है मशीन लर्निंग के ऊपर। ठीक है, द नेक्स्ट वन इज मैन्युफैक्चरिंग। सो मैन्युफैक्चरिंग में मैं आपको टेस्ला का एग्जाम्पल दूंगा, ऑल दो ये एग्जाम्पल किसी के ऊपर भी एप्लीकेबल है। आई विल गिव यू दिस एग्जाम्पल बिकॉज टेस्ला इज वन ऑफ द मोस्ट एडवांस्ड कंपनीज जो अपने ऑटोमेशन में बहुत, मतलब अपने मैन्युफैक्चरिंग में बहुत ज्यादा ऑटोमेशन यूज करता है। मतलब ये टेस्ला की फैक्ट्री का एक इमेज है जहाँ पे बहुत सारे ऑटोमेटेड आर्म्स, रोबोटिक आर्म्स मिलकर के कार मैन्युफैक्चर कर रहे हैं। ठीक है, अब इस तरह के सिनेरियो में क्या होता है कि जैसे टेस्ला के बारे में अगर आपको पता होगा, टेस्ला का फैन फॉलोइंग वैसा ही जैसे एप्पल का है फोन्स में, तो टेस्ला का कार आता नहीं है कि उसके पहले ही बुकिंग स्टार्ट हो जाती है। मतलब टेस्ला की बुकिंग आप आज करोगे, प्रोबेबली 6 months बाद आपको डिलीवरी होती है। दैट इज हाउ टेस्ला वर्क्स। तो टेस्ला, अब सेंस आपने बहुत सारे लोगों से पैसा ले लिया है, तो आप हमेशा एक टाइट शेड्यूल पे कार्स मैन्युफैक्चर कर रहे होते हो। अब लेट्स से इन रोबोट्स में से कोई एक रोबोट खराब हो जाता है, लेट्स से जिसका काम है इंजन बिठाना, गाड़ी में इंजन को बिठाना, वो रोबोट खराब हो जाए, तो उस दिन टेस्ला की फैक्ट्री में कितनी कार्स बनेंगी? एक भी नहीं, क्योंकि गाड़ी में इंजन की जरूरत है, राइट? तो एक भी कार नहीं बनेगी और आप एक दिन शेड्यूल के पीछे चले जाओगे। और एज टेस्ला जो 6 महीने पहले से पैसे उठा चुका है, वो ये नहीं कर सकता कि वो डीले करे डिलीवरी में, क्योंकि फिर बहुत गाली खाएगा, फीडबैक खराब होगा और बैड वर्ड ऑफ माउथ पब्लिसिटी होने से कोई भी कंपनी डरती है। ठीक है, तो टेस्ला जैसी कंपनीज क्या करती हैं कि वो अपने इन ऑटोमेटेड रोबोटिक आर्म्स में आईओटी बेस्ड सेंसर्स लगाते हैं, इंटरनेट ऑफ थिंग्स बेस्ड सेंसर्स, जो कॉन्स्टेंटली आपके इन डिवाइसेस को मॉनिटर करता रहता है, उसका टेम्परेचर, आरपीएम, प्रेशर, आई डोंट नो, जो भी मेट्रिक्स होते हैं वो पूरे टाइम कैप्चर होके एक सर्वर पे आते रहते हैं। अब लेट्स से कोई एक डिवाइस में फॉल्ट अकर कर रहा है, तो फॉल्ट ऐसा नहीं है कि तुरंत अकर करता है, फॉल्ट ग्रेजुअली अकर करता है। तो लेट्स से आपका आरपीएम 300 से घट के 299 हो रहा है, फिर 298 हो रहा है, 295 हो रहा है, तो दिस इज अ सिग्नल कि आपका उस डिवाइस में फॉल्ट अकर कर रहा है। तो जैसे ही आप ये डिटेक्ट करते हो कि कुछ फॉल्ट अकर कर रहा है, आप तुरंत अपने इंजीनियर्स को रात में भेजोगे और उस पर्टिकुलर रोबोटिक आर्म को ठीक कर दोगे। तो इसको बोला जाता है प्रिडिक्टिव मेंटेनेंस। मेंटेनेंस आप जनरली कब करते हो? चीजों के खराब होने के बाद। प्रिडिक्टिव मेंटेनेंस का मतलब क्या हुआ कि चीजों के खराब होने के पहले ही आपने प्रिडिक्शन किया कि चीज खराब हो सकती है और आपने जाके उसको मेंटेन कर लिया, राइट? तो दिस इज अगेन वन एग्जाम्पल जहां पे मशीन लर्निंग इज काइंड ऑफ ट्रांसफॉर्मिंग द एंटायर सेक्टर। ये जो मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर है, बहुत बढ़िया वहां पे काम चल रहा है। ठीक है, वन लास्ट एग्जाम्पल, दिस प्रोबेबली इज द मोस्ट इंटरेस्टिंग एग्जाम्पल ऑफ ऑल ऑफ दीज, कंज्यूमर इंटरनेट, एंड द एग्जाम्पल इज ट्विटर। ठीक है, सो ट्विटर इज वन ऑफ दोज कंपनीज जो बहुत सालों से, 2008 में स्टार्ट हुई थी, और बट इट वॉज वन ऑफ दोज कंपनीज जो बहुत प्रॉफिटेबल नहीं थी, मतलब बहुत ज्यादा पैसे नहीं कमा रही थी, इनफैक्ट पैसे ही नहीं कमा रही थी बहुत सालों तक। तो ट्विटर के जो इन्वेस्टर्स थे, जिन लोगों ने पैसे दिए थे और शेयर्स खरीदे थे ट्विटर में इनिशियली, वो लोग को थोड़ा डर लगने लगा कि फेसबुक 3-4 साल में पैसे कमाने लग गया था, गूगल 2 साल में पैसे कमाने लग गया था, ट्विटर पैसे क्यों नहीं कमा रहा। एंड एट वन पॉइंट लोगों को डर लग रहा था कि ट्विटर बंद हो जाएगा बिकॉज देर इज नो एक्टिव सोर्स ऑफ रेवेन्यू। तो उस पॉइंट पे ट्विटर के जो भी हेड्स थे, अब मुझे एग्जैक्टली नहीं पता, ये ब्लॉग में पढ़ा मैंने किसी ब्लॉग में, तो इस पॉइंट पे मेरे पास वो ब्लॉग का डिटेल नहीं है, एज इन उसका लिंक नहीं है, अदरवाइज मैं शेयर करता आपके साथ, बट मैंने कहीं ये पूरी चीज पढ़ी है कि ट्विटर के जो सारे हेड्स थे, उन लोगों ने मिलके फिर एक प्लान चर्न आउट किया कि व्हाट दे विल डू इज दे विल स्टार्ट यूटिलाइजिंग देयर ट्वीट्स, दे विल डू सेंटिमेंट एनालिसिस ऑन द ट्वीट्स, एंड देन दे विल यू नो यूज अ प्लान टू अर्न रेवेन्यू फ्रॉम दैट सेंटिमेंट एनालिसिस वाला चीज। अब अगर आप बिगिनर हो तो प्रोबेबली आपको सेंटिमेंट एनालिसिस क्या होता है शायद पता ना हो। तो व्हाट आई विल डू इज आई विल फर्स्ट शो यू कि सेंटिमेंट एनालिसिस किसको कहते हैं, और फिर मैं आपको बताता हूँ कि सेंटिमेंट एनालिसिस के आसपास क्या प्लान बनाया है ट्विटर ने कि वो आज के डेट में एकदम मस्त प्रॉफिटेबल है। लेट मी शो यू। सो इफ आई गो टू माई ब्राउजर, ये एक वेबसाइट है जो मेरे एक स्टूडेंट ने बनाया था, मैंने प्रोजेक्ट दिया था, तो दे ही बिल्ड दिस वेबसाइट। इस वेबसाइट में अगर आप कोई भी मूवी का नाम सर्च करो, तो ये वेबसाइट क्या करता है कि
IMDb पे जाके उस मूवी के जितने भी रिव्यूज हैं उन सबको कलेक्ट करके हमारे पास ले आता है, और फिर ईच रिव्यू को पढ़ करके डिसाइड करता है कि वो रिव्यू का जो कंटेंट है वो पॉजिटिव है या नेगेटिव है। मतलब उस रिव्यू का जो सेंटिमेंट है, जिसने भी वो रिव्यू लिखा वो पॉजिटिव लिखना चाह रहा है या नेगेटिव लिखना चाह रहा है। अब ये खुद में बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, जब आप नेचुरल लैंग्वेज प्रोसेसिंग पढ़ोगे वहां पर यू वुड अंडरस्टैंड कि सेंटिमेंट एनालिसिस इज समथिंग जो बहुत यूज होता है आज के डेट में, ठीक है, चैटबॉट्स वगैरह में बहुत यूज होता है। अब मैं क्या करता हूँ, मैं आपको एक मूवी का दिखाता हूँ, लेट्स से डंकर्क बोल के एक मूवी है क्रिस्टोफर नोलान की, 2017 में आई थी। मैंने सर्च किया इस मूवी को। अब अपेरेंटली IMDb में दो अलग अलग मूवीज हैं, एक 1958 में आई थी और एक 2017 में आई थी। मैं 2017 वाले की बात कर रहा हूँ, सो मैंने 2017 वाले पे क्लिक किया। अब थोड़ा सा टाइम लग रहा है क्योंकि मैं सारे रिव्यूज फेच करके ला रहा हूँ और फिर प्रोसेसिंग कर रहा हूँ कि उसका सेंटिमेंट पॉजिटिव है या नेगेटिव है। अब मैंने फिर एक रेटिंग भी किया, नंबर ऑफ बैड रिव्यूज डिवाइडेड बाय नंबर ऑफ बैड रिव्यूज प्लस नंबर ऑफ गुड रिव्यूज। तो मेरा रेटिंग स्कोर इज कमिंग आउट टू बी 2.8, ऑल्दो डंकर का रेटिंग IMDb पे 7.8 है। अब यहाँ पे देखो, जो भी ग्रीन टेक्स्ट दिखाई दे रहा है वो मेरे सिस्टम को लग रहा है कि पॉजिटिव रिव्यू है। और जैसे ये पहला वाला देखो, ब्रिलियंट सिनेमेटोग्राफी, रियल प्लेन्स फ्लाइंग, रियल डिस्क्रिप्शन ऑफ प्लेन्स, द मोस्ट रियल एज पॉसिबल, जो भी है पढ़ के लग रहा है कि बंदा तारीफ करना चाह रहा है, और मेरे एल्गोरिदम ने डिटेक्ट भी कर लिया कि ये पॉजिटिव सेंटिमेंट है, ठीक है, ये सब पॉजिटिव सेंटिमेंट्स हैं। अब यहाँ पे देखो, अगर मैं ये वाला पढ़ू, आई वॉज वेरी डिसअपॉइंटेड विद दिस मूवी, आई हैव लाइव प्रीवियस नोलान मूवीज बट दिस वन लेफ्ट मी फीलिंग चीटेड दैट आई हैड स्पेंट दैट मच मनी टू सी इट। अब ये पढ़ के लग रहा है कि बंदा दुखी है, और मेरा टेक्स्ट रेड कलर का आ रहा है जो बता रहा है कि मेरे एल्गोरिदम को ये समझ में आ गया कि बंदा का सेंटिमेंट इज बैड, राइट। सिमिलरली दिस वन पुट डाउन द कूल एड, ठीक है, दिस वन ये फिर भी ठीक है, क्रिस्टोफर नोलान इज अ विजुअल जीनियस, द फिल्म इज जस्ट स्टनिंग टू लुक एट, पॉजिटिव, दिस इज नेगेटिव, नेगेटिव एंड सो ऑन, ठीक है। सो दिस इज कॉल्ड सेंटिमेंट एनालिसिस, एंड ट्विटर ने सेंटिमेंट एनालिसिस को यूज करके एक बहुत मस्त प्लान बनाया, वो मैं आपके साथ डिस्कस करता हूँ। सो आई विल टेक एन एग्जाम्पल, मतलब आई एम नॉट सेइंग कि एग्जैक्टली ऐसा ट्विटर ने किया, बट आई एम जस्ट गिविंग एन एग्जाम्पल कि सेंटिमेंट एनालिसिस को यूज करके ट्विटर ने कैसे प्रॉफिट कमाने का प्लान बनाया। सो लेट्स टेक एन एग्जाम्पल कि इलेक्शंस हो रहे हैं, ठीक है, इंडिया में इलेक्शंस हो रहे हैं, लेट्स से वेस्ट बंगाल में भी इलेक्शंस हो रहे हैं, और लेट्स से एक ट्रेंड हो रहा है ट्विटर पे, देर इज दिस ट्रेंड कि वेस्ट बंगाल इलेक्शंस 2021 जो आजकल बहुत चल रहा है। तो अब उसमें बहुत सारे लोग ट्वीट करेंगे, राइट, पीपल विल ट्वीट अबाउट इट, राइट, सभी ने एक सेम हैशटैग दे रखा है, WB इलेक्शन 21, ऐसे करके एक हैशटैग है। अब ट्विटर क्या करेगा, ट्विटर जितने भी उस हैशटैग के अंदर ट्वीट्स हैं उन सबको कलेक्ट कर लेगा, सबको कलेक्ट करके एक तरफ ले आएगा, जैसे हमने सारी मूवीज को एक तरफ ले आए, सारे रिव्यूज को एक तरफ ले आए। अब ट्विटर क्वेश्चन पूछेगा कि ममता बनर्जी जीतेगी या नरेंद्र मोदी जीतेंगे। क्वेश्चन ये होगा कि नरेंद्र मोदी के लिए ट्वीट पॉजिटिव सेंटिमेंट लेके बैठा है या नेगेटिव सेंटिमेंट लेके बैठा है, ठीक है। अब मान लो कि आपने जैसे सेंटिमेंट एनालिसिस किया, मान लो आपके पास 50,000 ट्वीट्स हैं, और 50,000 ट्वीट्स में आपका 40,000 ट्वीट्स बोल रहे हैं कि नरेंद्र मोदी जीतेगा, लेट्स से, ठीक है, या नरेंद्र मोदी हारेगा, कुछ भी है, ठीक है। तो आपके पास अब एक रियल सॉर्ट ऑफ डेटा है कि 70% लोग बोल रहे हैं नरेंद्र मोदी जीतेगा, 30% बोल रहे हैं नहीं जीतेगा। अब ये डेटा बहुत रियल है क्योंकि सोच के देखो, ट्विटर एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां पे यूजर्स अगर जाके कुछ ट्वीट कर रहे हैं तो वो जो ट्वीट कर रहे हैं वो सच में बिलीव करते हैं, तभी वो ट्वीट कर रहे हैं। आप सोशल प्लेटफॉर्म पे जाके जब भी कुछ बोलते हो या लिखते हो तो आप अपनी पर्सनालिटी को ही काइंड ऑफ एक्सट्रापोलेट करते हो, राइट। आप ऐसा नहीं करोगे कि आप नरेंद्र मोदी को हेट कर रहे हो लेकिन ट्विटर पर जाके तारीफ करोगे, ऐसा कभी नहीं होगा। तो आपके पास एक तरीके से ये जो डेटा आया कि 50% ट्वीट्स आर 60% ट्वीट्स आर सपोर्टिंग नरेंद्र मोदी, दिस इज काइंड ऑफ एन ओपिनियन पोल। आपके पास इलेक्शन के पहले एक डेटा है कि लोग क्या सोच रहे हैं इलेक्शन के बारे में, राइट। नाउ देयर इज अ ग्रेट चांस कि यही एक्चुअल रिजल्ट हो, राइट। तो अब अगर आप ट्विटर हो और आपके पास ये डेटा ऑलरेडी है कि नरेंद्र मोदी के जीतने का प्रोबेबिलिटी 60% या 70%, तो आप किसको ये डेटा सेल कर सकते हो
सो दैट आपको पलट करके मैक्सिमम प्रॉफिट मिले। जब भी मैं क्वेश्चन क्लास में पूछता हूँ तो स्टूडेंट्स हमेशा मीडिया हाउसेस बोलते हैं, आज तक को बेचेंगे, इंडिया टुडे को बेचेंगे, और मैं हमेशा बोलता हूँ गलत है, क्योंकि सही जवाब है आप स्टॉक ब्रोकर्स को बेचोगे या स्टॉक ब्रोकिंग जो कंपनीज होती हैं, मॉर्गन स्टैनली या जेपी मॉर्गन, इस तरह की कंपनीज को आप बेचोगे जो स्टॉक मार्केट में पैसा लगाते हैं अमीर लोगों से लेके। तो आप इन कंपनीज को अप्रोच करोगे और इनको जाकर के रिजल्ट बताओगे कि सी बॉस आई हैव अ प्रूफ, डेटा बेस्ड प्रूफ कि इंडिया में नरेंद्र मोदी की गवर्नमेंट बनने वाली है। अब ये स्टॉक ब्रोकिंग कंपनीज आपसे डेटा लेंगी और फिर अमीर लोगों का पैसा लिखेंगी, उठाएंगी, और फिर स्टॉक मार्केट में उन कंपनीज के ऊपर पैसा लगाने लग जाएंगी जो कंपनीज ऑलरेडी बीजेपी को सपोर्ट कर रही है, लेट्स से रिलायंस या जो भी है, ठीक है। तो अभी इस पॉइंट पे लेट्स से रिलायंस का शेयर इज 20 रुपीज, मुझे नहीं पता 20 रुपीज, और खूब सारे शेयर्स मैंने खरीद लिए, ठीक है। अब इलेक्शन हुआ, सच में बीजेपी का गवर्नमेंट बना, तो अब लोगों में एक सेंटिमेंट आया कि बॉस बीजेपी का गवर्नमेंट बना है तो अब रिलायंस ऊपर जाएगा। तो जो लोग स्टॉक मार्केट ट्रेडिंग करते हैं वो सब जाकर के अब किसका शेयर खरीदना चाहेंगे, रिलायंस का। अब सिंस खूब सारे लोग शेयर खरीदना चाहेंगे तो शेयर का प्राइस बढ़ने लग जाएगा, 80, 100, 120 के चला गया, मुझे कुछ आइडिया नहीं है शेयर मार्केट का, जस्ट सीइंग। अब जैसे ही प्राइस ऊपर बढ़ने लग गया तो शेयर किसके पास है, मेरे पास, क्योंकि मैंने पहले से खरीद रखे। तो अब मैं क्या करूंगा, हायर प्राइसेस पे उन शेयर्स को बेच दूंगा, ठीक है, और मुझे क्या पलट के मिला, प्रॉफिट। अब ये प्रॉफिट मैं उठा करके उस बंदे को दूंगा जिससे मैंने पैसे लिए थे शेयर मार्केट में लगाने के लिए, और इसका एक थोड़ा सा हिस्सा मैं जाके ट्विटर को दूंगा, बिकॉज मेरा जो भी डेटा इंटेलिजेंस आ रहा है दैट इज कमिंग फ्रॉम ट्विटर, राइट। सो अब ये पैसा थोड़ा नहीं होता, बाय द वे ये करोड़ों में होता है, प्रोबेबली अरबों में होता है, मुझे कोई आइडिया नहीं है, बट दिस वॉज अ वेरी स्मार्ट टेक्निक कि आपके पास खूब सारा जो डेटा है पूरे दुनिया भर का, उसके ऊपर आप सेंटिमेंट एनालिसिस लगा के, सही क्वेश्चंस पूछ के, यू कैन एक्चुअली क्रिएट वेरी गुड रिपोजिटरी ऑफ ह्यूमन इंटेलिजेंस जो आप अलग अलग कंपनीज को जाके बेच सकते हो। मैंने आपको सिर्फ पॉलिटिक्स का एग्जांपल दिया, ये सेम एग्जांपल एक्सटेंड कर सकता है स्पोर्ट्स में, एंटरटेनमेंट में, किसी भी चीज में, और ये सिर्फ इंडिया का एग्जाम्पल है, दुनिया में 200 से ज्यादा कंट्रीज हैं। तो इमेजिन ट्विटर अगर इंटेलिजेंटली अपने डेटा को यू नो यूज करे तो किस लेवल पे चीजें अचीव कर सकता है, एंड दैट इज एक्चुअली ट्रू। मुझे जैसे ही इस ब्लॉग का लिंक मिलेगा मैं आपके साथ शेयर कर दूंगा, इस पॉइंट पे आई डोंट हैव एनी प्रूफ कि ऐसा कुछ हुआ, बट या सेंटिमेंट एनालिसिस यूज करके आज के डेट में कंज्यूमर इंटरनेट कंपनीज दे आर एक्चुअली अर्निंग अ लॉट ऑफ मनी, ठीक है। तो द होल आइडिया ऑफ दिस वीडियो वॉज गाइज कि मैं आपको इंस्पायर करना चाहता था कि ये एक ऐसी टेक्नोलॉजी है जो कंपनीज का भविष्य चेंज कर दे रही है। तो आप अपने बारे में अगर सोचो तो आपके लाइफ में भी एक तरह का ट्रांसफॉर्मेशन ला सकती है, राइट। तो अब सिंस हम लोग धीरे धीरे आगे बढ़ के अब एक्चुअल पार्ट्स में घुसेंगे, मैथमेटिक्स में, कोड्स में, तो वहां पे क्या होता है कि थोड़ा थोड़ा बीच में कभी कभी कुछ डिफिकल्ट लगता है, तो आप थोड़ा सा मोटिवेशन लूज करने लग जाते हो। तो ये वीडियो आप याद करना या देखना, तो आपको लगेगा कि अगर मैं सीख जाता हूँ अच्छे से तो आई विल बी अ वेरी वैल्यूएबल प्रोफेशनल टू एनी कंपनी, या फिर अगर मैं खुद की अपनी कोई कंपनी खोल रहा हूँ तो मेरे पास एक बहुत पावरफुल टूल है जिसको यूज करके आई कैन एक्चुअली बिल्ड प्रोडक्ट्स जो सामने वाले का लाइफ बदल सकता है। तो या दैट वॉज द होल आइडिया बिहाइंड दिस वीडियो। आई होप यू आर लाइकिंग दिस एंटायर प्लेलिस्ट। हम लोग 8वें दिन में पहुंच गए हैं और I'll just try कि हम धीरे धीरे करके पूरा प्लेलिस्ट कंप्लीट करें। और गाइज इफ यू फाइंड दिस प्लेलिस्ट इंफॉर्मेटिव और आपको मजा आ रहा है, आप सीख रहे हो, प्लीज कंसिडर सब्सक्राइबिंग, लाइकिंग इफ पॉसिबल, शेयर कर दो किसी के साथ, अच्छा ही लगेगा मुझे, ठीक है। सो या दैट्स इट फॉर द वीडियो। थैंक्स फॉर वॉचिंग।